नमस्कार फ्रेंड्स, मैं सोलर सोल्यूशन संदीप और आज देखेंगे हम कि पंखे की बेरिंग कैसे ठीक करेंगे जब पंखा जाम हो जाता है। तो आइए चले सीखते हैं पंखे की बेरिंग में कैसे ग्रीसिंग करते हैं। ये देखिए, ये बेरिंग पूरी जाम है और ये प्रॉपर नहीं चल रही है, तो इसे कुछ करना नहीं है। अगर बेरिंग ज़्यादा ख़राब होगी तो इनको हम चेंज करेंगे, नहीं तो अगर काम होने वाला होगा तो उसमें ग्रीसिंग कर लेंगे। और ये देखिए दूसरी बेरिंग भी जाम है इसकी। देखते हैं क्या हो सकता है, पहले इसका ग्रीसिंग से होता है काम या फिर चेंज करना पड़ेगा हमें। मोटर बाइंडिंग ठीक है इसकी, बस ये जाम चल रहा था, हल्का हल्का धीरे धीरे स्लो चल रहा था। तो करने के बाद देखते हैं हो पाता है कि नहीं हो पाता है। और डेफिनेटली ये है कि ग्रीसिंग करने के बाद प्रॉपर चलना शुरू हो जाएगा। तो ये थोड़ा कार्बन बैठा हुआ है, इसको साफ कर लेते हैं, हवा से साफ कर लेते हैं इसको। ईजिली आप घर में भी आप इसको जैसे घर में पंखा जाम हो गया हो तो खोल के आप ही ग्रीसिंग करके उसको प्रॉपर फिट करके ठीक कर सकते हैं। साइडों में लेफ्ट बैठी हुई है इसकी। खोलो इसको, इसका भी कार्बन साफ कर लेंगे और साफ करने के बाद जो डस्ट है इसकी दोनों तरफ निकाल लेंगे ग्रीसिंग करने से पहले। दिक्कत क्रिएट ना करेगी बाद में। थोड़ा सा झाड़ के देख लेंगे अब कि काम करेगा कि नहीं करेगा। ग्रीसिंग प्रॉपर करने के बाद चलेगा कि नहीं चलेगा। तो ग्रीसिंग करेंगे इसकी, पूरी फिलिंग करेंगे बढ़िया से। घुमा के ये देखिए फ्रेंड्स, ये प्रॉपर कुंडे लगा है, पहले अटक रहा था ये। थोड़ा सा नॉइज़ कर रहा है अभी, लेकिन प्रॉपर ग्रीसिंग होने के बाद नॉइसिंग बंद हो जाएगी इसकी। पूरी ग्रीसिंग फील कर देंगे एकदम बढ़िया से कि कोई कमी नहीं रह जाए और स्मूथली वर्क करेंगे। ये देखिए अब थोड़ी नॉइज़ कम हो गई है इसकी। ठीक चल रहा है। और जो इसकी दूसरी बेरिंग है उसको भी ग्रीसिंग कर लेंगे हम।
वो भी चला कर देख लेते हैं। और ये जो बैंडिंग जो होती है हमारी फैन की, उसमें भी बेयरिंग लगी होती है, तो उसको भी प्रॉपर ग्रीसिंग करेंगे। वो भी जाम चल रहा है। देखेंगे घुमा के कि थोड़ा टाइम लगेगा इसके अंदर, क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा जाम है। और ये फैन बेंडिंग जो होती है हमारी, उसके साथ में अटैच है, तो थोड़ा ध्यानपूर्वक करना पड़ेगा इसको। ये देखिए वो भी ग्रेसिंग में घूम रहा है प्रॉपर, पहले बिल्कुल नहीं घूम रहा था। इसके लिए चेक कर रहे हैं कि कोई नॉइज़ तो नहीं आ रही है। देखिए पूरा घूमने लगा, ये पहले अटक रहा था। और ये इनका कवर होता है, इसके अंदर ग्रीसिंग कर लेंगे। जो भी इस कवर होता है इनका, ग्रीसिंग इसी कंप्लीट हो गई है। अब इसको सिस्टम को पैक करेंगे, प्रॉपर फैन को पैक करके अभी देखेंगे, कभी देखते हैं थोड़ी देर के बाद। देखिए इसको बैठाएंगे, डस्ट वस्ट साफ कर लेंगे, और जो सांचा उसको उसमें बैठाएंगे, उसको बेयरिंग को, और हल्का जब पुश करेंगे नीचे की तरफ, तो ये बैठ के कटते आवाज़ है। और ये लेके चल रहे हैं, प्रॉपर रोटेशन हो रही है। तो इसका असेंबल करेंगे अब, और कैप लगाएंगे इसकी अब। तो फ्रेंड इसके हेड पे भी हम ग्रीसिंग करेंगे। प्रॉपर ग्रीसिंग करने के बाद इसको हम सेट करेंगे। ये साइडों में ग्रीसिंग कर लेंगे इसकी प्रॉपर। एक बार दोबारा, कि दोबारा खोलना ना पड़े ग्रीसिंग के लिए। ये देखिए, ये अब प्रॉपर मूव कर रहा है। तो इसको असेंबल करेंगे। तो असेंबल करते वक्त ध्यान रखें कि इसके जो पॉइंट्स होते हैं नट बोल्ट के, वो सेम जगह रहें। और ऊपर से पुश करेंगे, और देखिए बैठ गया। घुमा कर देखेंगे इसको। ये देखिए हमने इसे प्रॉपर असेंबल कर दिया, वायरिंग कर दी इसकी। उसको
चला कर देखेंगे चल रहा है कि नहीं चल रहा। और देखिए फ्रेंड्स ये प्रॉपर काम कर रहा है। ओके थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करें, लाइक करें।